दिवाली की सभी को राम राम। दिवाली 2 दिन की और बची है। इतने में डॉक्टर्स के पास बच्चों के निमोनिया के और दमा के केसेस बढ़ने लग गए हैं। ये जो केसेस हैं दिवाली के बाद में ज़्यादा बढ़ जाते हैं, इसका कारण कभी सोचने के लिए हमारे भारतीय तैयार ही नहीं है। हमारे हिंदुस्तानी जो खुशी व्यक्त करते हैं बम पटाखे और आतिशी सामग्री जलाकर वातावरण को दूषित करके जो दीपावली मनाई जाती है, उसमें तमाम जिनको लंग की बीमारी नहीं होती, जिनको फेफड़ों की बीमारी नहीं होती, उनको भी वो बीमारी हो जाती है। और बच्चे तो उसका ऐसा ग्रास बनते हैं कि उनको काल के मुंह में समाना पड़ता है। ऑलरेडी हम लोग पैसिव स्मोकर्स हैं, जो स्मोकिंग करने वाले लोग हैं, वो जो अपने पड़ोसी को अपना धुआं देते हैं और उसकी वजह से ट्यूबरकुलोसिस या लंग कैंसर के केसेस बन जाते हैं, बढ़ जाते हैं। ऐसी कंडीशन में जब हम बम पटाखे वाली दीपावली मनाते हैं तो वातावरण में जो दूषण फैलता है उसकी वजह से लंग्स के, मुंह के जो कैंसर हैं या निमोनिया के जो केसेस हैं या फेफड़ों की बीमारी के जो केसेस हैं वो बढ़ जाते हैं, दमा के जो केसेस हैं वो बढ़ जाते हैं। लेकिन हमारे पास इतना भी समय नहीं होता कि हम इस पर विचार करें। हम पहले दीपावली ऐसी मनाते हैं, फिर डॉक्टर के पास जाते हैं, फिर दवाइयाँ भी खाते हैं। इतना पैसा हम अपव्यय करते रहते हैं। कैसे नासमझ लोग हैं। लेकिन हम अपनी आदतों में सुधार बिल्कुल भी नहीं लाते कि आखिर इसकी वजह क्या है। तो मेरा बस यही कहना है कि इस मूर्खता के परिवेश से बाहर निकलें और दीपावली, जिसका नाम ही दीप की वलियाँ प्रज्वलित की जाती हैं, दीप यज्ञ जिसको बोला जाता है, दीप से दीप जलाकर जो खुशियाँ मनाई जाती हैं, वो दीपक जो घृत का दीपक है उसको जलाकर ही दीपावली मनाई जाती है, जो एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन बहुतायत में बिखेरने का काम करती है, सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाने का काम करती है। इसीलिए इसका आध्यात्मिक रहस्य भी है। और एक लाक्षणिक जो बात है वो ये भी है कि देह को, जो चमड़ी की देह है उसको अयोध्या माना गया है और उसमें जो आत्मा है वो राम है, वो ही राजा है। और जब वो जलती है, आत्मा का जो दीपक है वो जलता है, तो वो दिवाली मनाई जाती है। उस आत्मा के दीपक में राम को स्थापित किया जाता है, तब वो असली दीपावली होती है। लेकिन हम उन सब चीज़ों को भूलकर ये बाहर के विस्फोटक सामग्रियों के द्वारा जब दीपावली मनाते हैं तो हम खुद अपने आप को तो मारते ही हैं, अपनी आत्महत्या तो करते ही, दूसरों को भी मारने का काम करते हैं। जिसमें गर्भवती माताओं के गर्भ में पल रहे बच्चे हैं वो भीरू बन जाते हैं, कायर बन जाते हैं। कई गर्भवतियों के तो गर्भश्राप भी हो जाता है, क्योंकि हमारी माताएं बहनें जिनका पोषण गर्भकाल में प्रॉपर नहीं हो पाता है, उनके ऐसी विस्फोटक सामग्री की आवाज़ें सुन के और उनका गर्भश्राप हो जाता है। ऐसे कई बार मेरे पास दिवाली के टाइम पे ऐसे केसेस आए हैं जिसमें बच्चे को बचाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। स्वाभाविक रूप से हमको यह सोचने के लिए सोचना चाहिए कि हम ऐसा क्यों करते हैं, ऐसा कब तक करते रहेंगे। जब हम ओरिजिनल दिवाली मनाएंगे, हम ओरिजिनल दीपावली मना सकेंगे। तो एक विचार आपके लिए मैं छोड़ती हूँ और असली दीपावली की ओर आपको आने के लिए कहती हूँ कि आप असली दिवाली मनाने के लिए आगे के लिए प्रयास करें, प्रयासरत रहें, और तभी आप की जो दिवाली होगी वो असली दीपावली होगी। एक दीप से दूसरे दीप को जलाना आपकी
आत्मा का उद्बोधन दूसरी भी आत्मा को जागृत कर दे, वही आपकी असली दीपावली होगी। तो वापस दीपावली की अनेक शुभकामनाएं और आप सत्य दीपावली मनाकर अपने देह की अयोध्या में राम की स्थापना करें, यही मेरी शुभकामनाएं हैं।